ये अंदर की आवाज होती क्या है, वो सोल होती है, और अपने सोल को कैसे डिस्कवर करते हैं? ऑफ कोर्स अंदर की आवाज़ आत्मा की आवाज़ है। आत्मा की आवाज़ आपसे कोई बाहरी चीज़ों की खुशियाँ नहीं माँगती है। आपका शरीर भले माँगेगा, बॉडी माँगेगी कि मुझे कंफर्टेबल लाइफ चाहिए, पर आत्मा कहेगी कि मुझे शांति प्रिय जीवन चाहिए। तो वो पहली बात तो उसको सुनने के लिए आपको बाहर का शोर कम करना पड़ेगा। बाहर के शोर में आप कभी अंदर की आवाज़ नहीं सुन सकते। बाहर का शोर इन द सेंस कि ये नहीं कि कोई म्यूज़िक लाउडली बज रहा, नहीं। आज के टाइम में हर एक आदमी के शांति में रहते हुए भी, एक कमरे में रहते हुए भी चारों ओर बहुत हंगामा है, बहुत शोर है। चीज़ों को लेके, डिज़ायर्स को लेकर के, अपनी माँगों को लेके बहुत शोर है, और शोर में अंदर की आवाज़ जो है, आत्मा की आवाज़ है, वो दब जाती है। तो पहले आपको बाहर के नॉइज़ को कम करना पड़ेगा। उसको थोड़ा-सा कम करोगे तब अंदर की आवाज़ सुनाई देगी। और आत्मा की आवाज़, मुझे ऐसा लगता है, आपसे ये कह रही होती है हर टाइम पे कि तू इस दुनिया में परेशान होने के लिए पैदा नहीं हुआ है। तू इस दुनिया में सिर्फ दूसरों की वजह से रोने के लिए पैदा नहीं हुआ है। आत्मा की आवाज़ आपको बार बार याद दिलाती है कि तेरा कनेक्शन उस ऊपर वाले से है, वो तुझ पर राजी तो सब राजी, वो तेरे ऊपर खुश तो सब खुश। पर अक्सर होता उल्टा है, हम दुनिया को खुश करने में पूरा जीवन लगा देते हैं। न दुनिया खुश होती है, न हम खुश होते हैं। अगर एक बार अंदर की आवाज़ सुन करके आप उस भगवान को, परमात्मा को खुश करने की कोशिश करोगे ना, तो आप खुद ही वो खुशी महसूस कर पाओगे। तो हो सकता है अलग अलग किसी की अंदर की आवाज़, आत्मा की आवाज़ कोई मांग करती हो, बट शास्त्र कहते हैं आपकी आत्मा की आवाज़ यही मांगती है कि आप भगवान से जो आपका रिश्ता है उसे पहचानो, तो आप खुशी हमेशा जीवन में खुश रह पाओ।